बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अच्छा, ये जो फर्स्ट एड सीरीज़ जो हमने स्टार्ट की हुई है, ये सारे जो है हमारे पास रिवीजन के लिए हैं। ठीक है, अगर आप कोई स्टार्ट से करना चाहते हैं तब भी उनके लिए थोड़ी बहुत जो है उनके अंदर कंसेप्ट आ जाएंगे। ठीक है, नहीं तो ये जो है रिविजन्स के लिए मोस्टली प्रेफर की गई है। ठीक है, तो अभी जो है एस्कल्टेशन ऑफ द हार्ट जो है हम डिस्कस करने लगे हैं। तो इसमें आपने क्या है, 4 चीज़ें देखनी है। आपने निमोनिक याद रखना है, APTM। ठीक है, एओर्टिक वेल, पुल्मोनरी वेल, ट्राइकस्पिड और मिट्रल वेल। ठीक है, यहाँ पे हम जो है एक ये आपकी एक सेकेंड रिब्स बनाते हैं। ठीक है, ये फर्स्ट रिब है, सेकंड है, ये थर्ड है, ठीक है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है। तो यहाँ पे जो है हम रिब्स बनाते हैं। अब यहाँ पे आपकी जो सेकंड होती है इंटरकोस्टल स्पेस, यहाँ पे आपको क्या है, राइट और लेफ़्ट दो वेल्व यहाँ पे मिल जाएंगे। फिर इसको छोड़ के यहाँ पे आपको आपकी फोर्थ पे, ठीक है, फिर यहाँ पे आपकी फिफ्थ के मिड पे यहाँ पे आपके क्या है, ये वेल्स पड़े होते हैं। ये जो है आपका सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में जो है ये आपका क्या है, एओर्टिक वेल्व है राइट साइड की। ठीक है, लेफ़्ट साइड पे जो है सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे जो है ये आपका पुल्मोनिक वेल्व है। ठीक है, और ये कौन सा है आपका, ये है आपका ट्राइकस्पिड वेल्व। ठीक है, जो कि आपका कहाँ पे पड़ा है, फोर्थ के लास्ट में। ठीक है, तो ये जो है आपका क्या ट्राइकस्पिड है, और ये जो है आपका मिट्रल वेल्व है जो कि मिड क्लेविकुलर लाइन पे, यहाँ पे आपकी क्लेविकल आती है ना। ठीक है, तो उसके मिडल पे जो है ये आपका मिट्रल वेल्व पड़ा है। तो ये इस तरह एमसीक्यूज भी आपसे पूछ सकते हैं। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट, इनमें जो है आपने जो है एक और चीज़ याद रखनी है। आपकी कुछ डिजीज़ आती हैं बिटवीन इन दोनों के, यहाँ पे थर्ड पे जो है कुछ बीमारियां हैं, वो आपने क्या है याद रखनी है। कौन कौन सी, लेफ़्ट स्टर्नल बॉर्डर पे बिटवीन पुल्मोनिक और हमारे पास ट्राइकस्पिड वेल्व के दरमियान में, यहाँ पे जो बीमारियां होंगी, लाइक हमारे पास हाइपरट्रॉफिक क्या है, कार्डियोमियोपैथी, HOCM जिसे आप बोलते हैं, ये एक हमारे पास हो सकती है। प्लस हमारे पास और कौन सी, एओर्टिक रिजिडिटेशन मिल सकती है। ठीक है, प्लस पुल्मोनिक रिजिडिटेशन, ये आपको इस जगह पे बीमारियां मिल रही होंगी। ठीक है, ये आपने याद रखना है। तो इन वेल्व्स की लोकेशन को आपने फिर से देख लेना है। ठीक है, अच्छे से कर लेना है इनको प्रिपेयर। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट, हमारे पास अकॉर्डिंग टू फर्स्ट एड मैनुअल्स हैं, लेकिन इनको छोड़ के आगे हम जो है जाते हैं, वो है हमारे हार्ट मर्मर्स। मर्मर्स होते क्या हैं, एबनॉर्मल ब्लड फ्लो ऑफ हार्ट जो है, ये हमारे पास मर्मर कहलाता है। ठीक है, मैनुअल्स जो है वो हम बाद में करेंगे, लेकिन अभी जो है मर्मर्स देख लेते हैं। तो मर्मर्स दो तरह के होते हैं, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक। सिस्टोलिक में जो है हम हमारे पास क्या है, 4 जो है मर्मर्स देखेंगे। एक तो है हमारे पास, यहाँ पे मैं सिस्टोलिक लिख देता हूँ। ठीक, एक हमारे पास कौन सा है, एओर्टिक स्टेनोसिस। अब इनमें से लाजमी एक एमसीक्यूज़ बनता है, तो आपने इनको क्या है ठीक से करना है। जब भी कोई एमसीक्यूज़ बनेगा एओर्टिक स्टेनोसिस के रिगार्डिंग, वो आपको बताएगा क्रीसेंडो, यहाँ पे सिस्टोलिक भी लगाएगा, सिस्टोलिक, क्रीसेंडो, डिक्रीसेंडो, इजेक्शन मर्मर सुनाई दिया है। ठीक है, इस तरह से आपको एक केस बना के देगा। ठीक है, प्लस वो आपको और चीज़ भी बता सकता है कि उसको क्या है, सॉफ्ट S2 सुनाई दी है। ठीक है, स्टेथोस्कोप पे। प्लस उसमें आपको एक और पॉइंट बताएगा कि इजेक्शन क्लिक मिला है। ठीक है, किधर गया, प्लस इजेक्शन क्या है, क्लिक मिला है। ये सीधे सीधे सारे MCQs हैं, आपने क्या है इनको याद रखना है। मैंने कहा कि एओर्टिक स्टेनोसिस में आपसे किस तरह से वो MCQs पूछेगा, वो आपको एक केस बना के देगा, उसमें आपको बताएगा कि सिस्टोलिक, क्रिसेंडो, डिक्रिसेंडो, इजेक्शन मर्मर जो है सुना गया है। मोस्टली इस तरह से आपसे पूछ रहे होते हैं, तो आपने क्या है एओर्टिक स्टेनोसिस को क्या है टिक कर लेना है। ठीक है, और ये एओर्टिक स्टेनोसिस क्या है, रेडिएट करता होता है आपके कैरोटिड्स को। ठीक है, जहाँ पे कैरोटिड आर्टरीज होती है उस एरिया पे क्या है, ये आपको रेडिएट करता हुआ मिलेगा। नेक्स्ट, एक और टर्म भी आपको बताएगा क्लिनिकल केस के अंदर, पल्सस पार्वस इट टर्डस। ठीक है, इसमें क्या है, आपको वीक पल्स मिलेगी विद डिलेड पीक के साथ। ठीक है, लाइक हमारे पास अगर हम इसकी क्लिनिकल एसोसिएशंस देखें, तो इसमें आपने एक और चीज़ याद रखनी है, जो मोर देन 60 ईयर्स क्या है पेशेंट्स होते हैं, उनमें ये जो आपका वेल्व होता है, ठीक है, एओर्टिक वेल्व, इनमें
कैल्सिफिकेशन हो रही होती है। कैल्सिफिकेशन क्या होती है? कैल्शियम जो है डिपॉजिट हो जाती है इस एओर्टिक वेल पे, ठीक है। ये एक रीज़न हो सकती है ओल्डर पेशेंट्स के अंदर, लेकिन यंगर पेशेंट्स के अंदर मोस्ट कॉमनली रीज़न क्या है? ये आपको बाइकस्पिड जो है एओर्टिक वेल पे आपको क्या है मिल रही होगी इन यंगर्स। तो ये आपने क्या है ख्याल रखना है। तो ये सीधे सीधे एमसीक्यूज बनेंगे। और ये आपको एओर्टिक स्टेनोसिस की अगर हम साइन सिम्टम देखें तो उनमें क्या है, ये आपको बता रहे होंगे सिंकोपी। सिंकोपी का क्या मतलब होता है कि एसोसिएटेड विद द डिजीनेस के साथ होगी। अंजाइना बता रहे होंगे, ठीक है। प्लस डिस्पनिया ऑन एक्सर्शन पे बता रहे होंगे। और एक चीज़ आपने याद रखनी है, आपका लेफ्ट वेंट्रिकल का प्रेशर ज़्यादा होगा एज़ कम्पेयर टू द एओर्टिक प्रेशर के ड्यूरिंग सिस्टोली, ठीक है। तो ये आपने क्या है एओर्टिक स्टेनोसिस के बारे में चीज़ें याद रखनी है। एओर्टिक स्टेनोसिस में फिर से रिवाइज करा देता हूँ कि एओर्टिक स्टेनोसिस में आपने सिस्टोलिक क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो इजेक्शन मरमर याद रखना है। आपकी कैरोटिड्स एरिया पे क्या है ये आपको रेडिएट करता हुआ मिलेगा, ठीक है। सॉफ्ट S2 साउंड होगी और इजेक्शन क्लिक आपको मिल सकता है, ठीक है। पॉजिटिव और माइनस दिया हुआ है कि हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। नेक्स्ट आपको पल्सिस पार्वस इट डर्टिस जो है ये आपको टर्म बता रहे होंगे। तो आपने क्या है एओर्टिक स्टेनोसिस को क्या है सेलेक्ट करना है एमसीक्यूज के तौर पर। अगर ओल्डर पेशेंट बताएं और कैल्सिफिकेशन बता रहे हो तब भी आपने एओर्टिक स्टेनोसिस को क्या सेलेक्ट करना है। अगर यंगर पेशेंट बता रहे हो और ये बोलें कि कैल्सिफिकेशन जो है बाइकस्पिड एओर्टिक वेल पे मिल रही है तब भी आपने एओर्टिक स्टेनोसिस को क्या है सेलेक्ट करना है, ठीक है। ये आपने लास्ट में याद रखना है। नेक्स्ट हमारे पास सिस्टोलिक के अंदर जो है मरमर आता है वो है आपका मिट्रल, और हमारे पास क्या है ट्राइकस्पिड, क्या है रिजर्जिटेशन। रिजर्जिटेशन का क्या मतलब होता है कि ब्लड जो है बैक फ्लो के ज़रिए से जा रहा है वापस, ठीक है। तो इसके अंदर आपको एमसीक्यूज किस तरह से बता रहे होंगे, सिस्टोलिक जो है होलो सिस्टोलिक, लाइक हमारे पास यहाँ पे पहले से आ गया होलो सिस्टोलिक बता रहे होंगे। और हाई पिचड के साथ क्या है आपको बता रहे होंगे ब्लोइंग मरमर होगा एक, ठीक है। तो ये जो है आपको कॉमन बता रहे होंगे, ठीक है। इसको आपने कॉमन याद रखना है। प्लस अब हमने मिट्रल और ट्राइकस्पिड रिजर्जिटेशन पे आना है। मिट्रल रिजर्जिटेशन के अंदर क्या आपको बता रहे होंगे कि पेन जो है वो एक्जिला को क्या है करा रहा है, ठीक है। एक्जिला को रेडिएट करता हुआ मिल रहा है, तो ये मिट्रल रिजर्जिटेशन होगा। नेक्स्ट ट्राइकस्पिड रिजर्जिटेशन में क्या है आपको ट्राइकस्पिड एरिया पे क्या है साउंड सुनाई देगी, तो आपने क्या है ट्राइकस्पिड रिजर्जिटेशन को सिलेक्ट करना है। तो मिट्रल रिजर्जिटेशन जो है ये आपको किन बीमारियों के साथ मिल रही होगी, एक तो हमारे पास इस्केमिक हार्ट डिजीज़ लाइक पोस्ट एमआई के साथ, या मिट्रल वेल प्रोलैप्स के साथ, या लेफ्ट वेंट्रिकल डायलेशन के साथ, या रोमेटिक फीवर के साथ। तो रोमेटिक फीवर जो है मोस्टली पूछ रहे होते हैं, तो ये आपने याद रखना है मिट्रल रिजर्जिटेशन, ठीक है। नेक्स्ट ट्राइकस्पिड रिजर्जिटेशन के अंदर क्या है अपने राइट वेंट्रिकल क्या डायलेटेशन को याद रखना है। और आपको मिट्रल रिजर्जिटेशन बताया जा रहा हो या ट्राइकस्पिड रिजर्जिटेशन बताया जा रहा हो तब आपने एक वो आपको एक क्लिनिकल केस के ज़रिए से बता रहे होंगे इन्फेक्टिव इंडोकार्डाइटिस, तब भी आपने अगर मिट्रल हो तो अच्छी बात है, मिट्रल को ज़्यादा प्रेफरेंस देनी है एज़ कम्पेयर टू ट्राइकस्पिड, ठीक है। इनमें से जो ये आपने लास्ट में याद रखना है होलो सिस्टोलिक हाई पिच्ड ब्लोइंग मरमर, मिट्रल ट्राइकस्पिड रिजर्जिटेशन बता रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास सिस्टोलिक के अंदर मिट्रल वेल्व प्रोलैप्स। मिट्रल वेल्व प्रोलैप्स इसके अंदर क्या होता है आपको क्या है लेट जो है क्या है लेट क्रिसेंडो मरमर सुना बता रहे होंगे। और इसमें जो एमसीक्यूज में मोस्टली पूछा जाता है वो ये टर्म होती है मिड सिस्टोलिक क्लिक, ठीक है। तो ये मोस्टली पूछ रहे होते हैं मिड सिस्टोलिक क्लिक जो है मिट्रल वेल प्रोलैप्स के अंदर बता रहे होते हैं एमसीक्यूज पर। और ये आपको कहाँ पे ज़्यादा सुनाई देती है, एपिक्स पे, ठीक है, एपिक्स ऑफ हार्ट पे, और लाउडेस्ट जस्ट बिफोर द S2। और ये बिनाइन होती है यूजुअली, ठीक है। और प्री डिस्पोज होगी आपके इन्फेक्टिव इंडोकार्डाइटिस पे, ठीक है। और इसमें आपको रोमेटिक फीवर या आपके कॉर्डा रप्चर की वजह से, कॉर्डा टेंडनी जो है आपने पढ़ा होगा, उनकी रप्चर की वजह से जो है मिट्रल वेल प्रोलैप्स हो सकती है। प्लस हमारे पास कनेक्टिव टिश्यू डिजीज़ हो सकती है, लाइक हमारे पास मैक्सोमेटस क्या है डीजनरेशन, उसकी वजह से क्या है ये हो सकती है। लाइक आपके पास प्राइमरी या सेकेंडरी कनेक्टिव टिश्यू डिजीज़ के बारे में बता रहे होंगे। तो मोस्ट कॉमन जो है ये आपको सडन टेंसिंग ऑफ कॉर्डा टेंडनी की वजह से जो है बता रहे होंगे, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आपका जो मिट्रल वेल्व के लीफलेट्स होते हैं वो प्रोलैप्स हो जाते हैं आपके लेफ्ट एट्रियम के अंदर, ठीक है। तो यही आपका कॉर्डा जो है क्रिसेंडो विद क्लिक के साथ आपको बता रहा होता है, ठीक है। मिड सिस्टोलिक क्लिक आपने याद रखना है मिट्रल वेल्व प्रोलैप्स के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है
सिस्टोलिक के अंदर VSD वेंट्रिकुलर सेप्टर डिफेक्ट, इसके अंदर अगेन आपको बताएंगे होलो सिस्टोलिक है, ठीक है, लेकिन हार्श साउंडिंग मरमर है, ठीक है। लाउडेस्ट कहाँ पे सुनाई देगा, ये आपको ट्राइकस्पिड एरिया पे, और ये कंजेनिटली मिलता होता है, ठीक है। ये इतना MCQs नहीं पूछा जाता जैसा जितना आपसे एओर्टिक स्टेनोसिस और मिट्रल ट्राइकस्पिड रिजिडिटेशन और हमारे पास मिट्रल वैल्व प्रोलैप्स, ये जो है लाजमी आपसे एक ना एक पूछ रहे होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं डायस्टोलिक। डायस्टोलिक में जो है हमने कितने मरमर देखने हैं, 3 देखने हैं। डायस्टोलिक पे आपने कितने मरमर्स देखने हैं, 3। तो इसमें पहला जो है वो है आपका एओर्टिक रिजिडिटेशन के बारे में। तो इसमें आपको अर्ली डायस्टोलिक बता रहे होंगे, ठीक है, अर्ली डायस्टोलिक, ठीक है, और हाई पिच्ड ब्लोइंग मरमर बता रहे होंगे। कहाँ पे, एट द एओर्टिक रूट डायलेटेशन पे, एओर्टिक रूट डायलेशन पे क्या है ये आपको बता रहे होंगे, ये आपने लाजमी याद रखना है। नेक्स्ट आपकी जो काजेज़ होती हैं उसमें लाइक हमारे पास बाइकस्पिड एओर्टिक वैल्व है, या एंडोकार्डाइटिस है, या एओर्टिक रूट डायलेटेशन है, या रोमैटिक फीवर है, ये उनमें आपको बता रहे होंगे। तो मोस्टली एओर्टिक रिजिडिटेशन के अंदर जो आपने चीज़ नहीं भूलनी, एओर्टिक रिजिडिटेशन के अंदर जो चीज़ नहीं भूलनी वो ये है कि आपको वाइड पल्स प्रेशर बता रहे होंगे। कोई भी क्लिनिकल केस बनेगा, ये अगर MCQs एग्जामिनर आपसे पूछना चाहता है तो आपसे क्या है, वाइड पल्स प्रेशर के बारे में बता रहा होगा। प्लस आपको पिस्टल शॉट फीमोरल पल्स या पल्सिंग नेल बेड, क्विंकी पल्स, ये आपको क्या है फाइंडिंग्स दे रहा होगा। ये आपने एओर्टिक रिजिडिटेशन के अंदर टर्म्स नहीं भूलनी, ठीक है, ये लाजमी याद रखनी है। प्लस इसमें हमारे पास जो नोट्स हैं लाइक हाइपरडायनामिक पल्स और हेड बॉबिंग, ये भी एक आपने क्या है नहीं भूलना इन केस ऑफ एओर्टिक रिजिडिटेशन। हेड बॉबिंग, 3 चीज़ें मैंने कहा आपने एओर्टिक रिजिडिटेशन के अंदर नहीं भूलनी, वो इस तरह से MCQ पूछ रहा होगा आपसे, वाइड पल्स प्रेशर, क्विंकी पल्स और हेड बॉबिंग, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास मिट्रल स्टेनोसिस। मिट्रल स्टेनोसिस, इसके अंदर आपने क्या क्या चीज़ें याद रखनी है, इसमें आपने ओपनिंग स्नैप के बारे में याद रखना है, ठीक है। मिट्रल स्टेनोसिस के अंदर एओर्टिक स्नैप के बारे में याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें आपने एक और चीज़ याद रखनी है, ऑर्टनर सिंड्रोम, ठीक है, प्लस एट्रियल फिब्रिलेशन और राइट हार्ट फेलियर, ये जो है आपने याद रखना है मिट्रल स्टेनोसिस के अंदर, ठीक है। ओपनिंग स्नैप जो है ये क्यों हो रही होती है, इसमें आपके जो डायस्टोलिक के जो लीफलेट्स मोशंस हो रही होती हैं वो अब्रप्ट हो जाती हैं, लाइक वो प्रॉपर वर्क नहीं करती, इसलिए जो है ओपनिंग स्नैप आपको सुनाई दे रही होती है। लास्ट है हमारे पास पेटेंट डक्टस आर्टियोसिस, ये भी आपका क्या है डायस्टोलिक में आता है, ठीक है, डायस्टोलिक मरमर के अंदर। इसमें आपको MCQ सीधा सीधा बता रहा होगा मशीन लाइक मरमर, ये आपने याद रखना है पेटेंट डक्टस आर्टियोसिस के अंदर। और ये आपको बेस्ट कहाँ पे सुनाई देगा, लेफ्ट इंफ्रा क्लेविकुलर एरिया पे, ठीक है। और ये किन वजूहात की वजह से हो सकती है PDA, एक तो हमारे पास कंजेनिटली डिफेक्ट हो सकता है, या रूबेला, ठीक है, रूबेला की वजह से हो सकता है, या हमारे पास प्री मेच्योरिटी की वजह से PDA हो सकता है। तो इसमें मैं अगेन बता रहा हूँ PDA के अंदर क्या है, मशीन लाइक मरमर आपने याद रखना है, MCQ इस तरह से पूछ रहा होगा। यहाँ तक जो है हम ख़त्म करते हैं इस वीडियो को, तब तक अल्लाह हाफ़िज़, थैंक यू।